जय जगन्नाथ दर्शक बंधु बोध्य जीवन यूट्यूब चैनल माध्यम स्वागत जनाऊँ मु बोध्य जोगेश्वर दास। नमस्कार, जय जगन्नाथ। आज यही आलोचन जाना कफ रोगर आयुर्वेदीय चिकित्सा बा घरोई उपचार संपर्क में कफ रोग को केमिति आपण घरे चिकित्सा करें। आपण घरे बाड़ी बगीचा मिलुवा विभिन्न औषधीय गछ लतार औषध संग्रह करी केमिति आपण कफ रोग आरोग्य लाभ करेंगे से सब उपाय गुड़िक मुझे जनइबी आज यही आलोचना मध्यम। तेज आलोचना जदि आपको भल लगुच ताहले गोटे लाइक करूँ एवं आगक जदि यहीपरि आयुर्वेद शास्त्र संबंधित आलोचना गुड़िक देखा चाहते विभिन्न रोग संपर्कित आलोचना गुड़िक देखा चाहते घरोई उपचार गुड़िक विषय जानवा चाहते तेज चैनल टी सब्सक्राइब करनी। तेबे विलंब नक आसतु जाना कफ रोगर आयुर्वेद चिकित्सा नंबर 1। नुआ गहम को अरख क्षीर बुड़ाई शिशी रखिब। जेतेबेले गहम अरख क्षीर फुलीजिव ताकू गोटे सरार रखी आउ गोटे सरा घोड़ाई संधिस्थल गहम ठारे बंद करी सुखिला परे घसी निआरे रखिब। जेपरी गहम पोड़ी भस्म न होए केवल भाजी हुए थिवो। शीतल हेला परे चूर्ण करी रखिब। जेउ रोगीर बेसी कफ पड़ुथिवो 2 रति हिसाब रे दिन को 3 थर महू संगे खाइबाकू देव। 3 दिन रे कफ निश्चय बंद होई जीव। जहा फल रे कफ कष्टरे पड़ुथिवो एवं शुष्क काश होइथिवो ताकू महू सहित न देई मलाई संगे देव। एहीपरि करिबा द्वारा 3 दिन रे कफ रोग दूर होई थाई। पिपिली चूर्ण को महू संगे खाइले कफ ज्वर विनष्ट होई थाई बा कफ ज्वर दूर होई थाई। मात्रा होची 2 अणी ओजन मात्रा रे पिपिली चूर्ण खाइबा आवश्यक। चिकित्सा नंबर 3। अगस्ती फूलर रस अध तुला मात्रा रे खाइले गाढ़ श्लेष्मा सरल होई बाहरी पड़े। कफ भल हेबा पर्यंत खाइब। अगस्ती फूल न मिलिले अगस्ती पत्र रस पत्रर शिरा बाहर करी 1 तुला खाइब एवं अगस्ती फूल को सोरिष तेल रे फुटाई सही तैल छाती रे मालिश करिब। एहीपरि करिबा द्वारा कफ सब तरली बाहरी जाई थाई। चिकित्सा नंबर 4। कफ प्रबल हेले कोईची कोली गछर चेर अध तुला को 27 गोलमरीच सह बाटी खाइब। एहीपरि करिबा द्वारा कफ तरली बाहरी जाई थाई। चिकित्सा नंबर 5। गाई घी 1 सेर कढ़ई रे तताइब। तापरे गोटिए अरख पत्र पकाइब। से पत्र पाक हेला परे आउ गोटिए पत्र पकाइब। एहीपरि गोटिए परे गोटिए 100 अरख पत्र पकाई पाक करिब। तापरे छाणी घी को रखिब। एही घीरु 2 तोला हिसाब रे गरम रुटी एवं मांस तरकारी संगे खाइले कफज समस्त रोग नष्ट होई थाई। सबु ऋतु रे चिकित्सा नंबर 6। सबु ऋतु रे जो माने कफ रोग रे पीड़ित होइथांती से माने जयंती पत्र को साग करी खाइले सबु ऋतु रे हेउथिबा कफ रोग दूर होई थाई। प्रिय दर्शक बंधु यह तो थिला कफ रोगर घरोई चिकित्सा संपर्क में। आगामी अध्याय रे जानिबा बंध्या रोगर घरोई चिकित्सा संपर्क में। तेबे आजिर आलोचना को एठी रखी आपण विदाय नौछि। नमस्कार, जय जगन्नाथ।